और इसमें ड्रम लगाने के बाद में हम इसे चेक करेंगे प्रॉपर सेट हुआ है या नहीं। ये हमने प्रॉपर सेट करके नहीं, अब इसके वायरिंग करेंगे, कनेक्शन करेंगे एक बार, फिर देखते हैं इसमें। ये इसका हमने एक बार पुल्ली का पेच कस दिया है। पुल्ली का पेच कसने के बाद इसको अच्छे से टाइट करके इसकी वायरिंग कर रहे हैं। वायरिंग करने के बाद में इसको चेक करते हैं चला कर ये अच्छे से काम कर रही है शायद। अब इसमें पैनल सेट करके इसको चेक करेंगे, चेक करा करो। इसकी पाइप है, इसमें पाइप करेंगे, यहाँ से रोकने पर रहा है।